ऐसे पुराने बर्तन जो अपनी शाइन खो चुके हैं, उनको बेकार समझकर आप एक साइड पर फेंक चुकी हैं, तो आज की वीडियो में आसान तरीन और सस्ता तरीन तरीका उनको चमकाने का मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। कोल्ड ड्रिंक की बोतल्स को अगर आप भी बेकार समझकर फेंक देती हैं तो आज के बाद ये गलती हरगिज़ नहीं करनी। अमेजिंग सी क्लॉथ क्लिप्स बनाएंगे और अगर आपकी दीवारों की हालत भी ऐसी हो चुकी है तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। और अगर आप भी दूध को टेस्ट करना चाहती हैं कि आपका दूध खालिस है, केमिकल वाला है, कैसा है, तो दो ज़बरदस्त और आसान सी टिप्स शेयर की जाएंगी। और अगर आपने कभी सरसों के ऑयल में सर्फ नहीं डाला तो डाल लीजिए, बहुत बड़ा मसला हल हो जाएगा। और आज मैं आपके साथ ज़ीरा फ्राइज़ की यम्मी सी रेसिपी भी शेयर करने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम